हाय, मैं हूँ अवंतिका। मेरी एक 6 साल की बेटी है, इसीलिए मुझे पता है कि एक नई माँ बनना कितना मुश्किल काम है। घबराइए मत, मैं आज यहाँ आपके सारे सवालों का हल लेके आई हूँ। जैसे ही मौसम बदलता है, सभी पेरेंट्स को बस एक ही चिंता रहती है कि कहीं मेरे बच्चे को सर्दी, खांसी या बुखार ना हो जाए। तो मैं आज आपको 2 ज़रूरी टिप्स दूंगी और 2 रेसिपीज़ दूंगी। सबसे पहले, अगर आपके बच्चे को बार बार खांसी या जुकाम होता है तो कोशिश करिए कि उसका गला और कान हमेशा ढका हुआ हो। दूसरी ज़रूरी बात है कि अपने बच्चे की मालिश ज़रूर कीजिए, इससे बॉडी की गर्मी बनी रहती है। आपको ज़रूरी नहीं है कि आप ज़ोर ज़ोर से मालिश करें, हल्के हाथों से मालिश करें। मैं अपनी बेटी की मालिश सरसों के तेल से करती थी, गरम सरसों के तेल से। आप कोई भी तेल ले सकते हैं। सबसे पहली रेसिपी है बच्चे की इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए। 1 बादाम, 1 खजूर और 1 छोटा टुकड़ा अदरक लीजिए, उसका एक पेस्ट बनाइए। चटाने के लिए उसमें थोड़ी सी हल्दी और बटर या घी ऐड कीजिए। रोज सुबह आधा चम्मच अपने बच्चे को खिलाइए। अगर आपके बच्चे को ऑलरेडी सर्दी हो चुकी है तो आप एक काढ़ा बना सकते हैं। काढ़े के लिए 1 कप पानी में तुलसी, अदरक, काली मिर्च और 1 चम्मच शहद डालें और उसको आधा होने तक उबालिए। ये काढ़ा दिन में 2 बार थोड़ा थोड़ा करके अपने बच्चे को पिलाइए, खांसी जल्द ही भाग जाएगी।